गाइस, कैसे आप सब लोग। आज हम सब लोग रेडी हो चुके मिले हैं। हम लोग ताज नेचर वॉक जा रहे हैं। आ जाइए सब, ये मेरी जनता पार्टी है जो खम्बा उधर है। हम लोग जा रहे हैं ताज नेचर वॉक। तो आओ उधर ही मिलते हैं। लुक, दिस इज अ ताज नेचर वॉक। इसके अंदर एंट्री लेंगे हम अभी। ये मेरी जनता पार्टी जा रही है। चलते चलो, चलते चलो। टिकट काउंटर। तेरी और मेरी और ले लेंगे, ठीक है? हाँ, घर में जीजू को हिसाब कर देंगे फिर। Look the view. I love it. Hi. Fountain. Yeah. This is our ticket. ब्रिज। टॉकिंग गर्ल। Look at this view. Loving it. Fountain. Wow. Bagu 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 bagu. मजा आ गया। पकड़ के ले जाएगा। वो फोन में बात कर रही है जीजू से। अक्षर डर गया बेचारा। वो सारे ट्रैक से चलो ना। कैट वॉक नहीं चल रहा है मैडम। क्लोजिंग टाइम क्या है इसका? यही तो करने जाता है जगहों में, टाइम वो देखना है। क्या है ये? तुरंत निकल जाना चाहिए। बाइक का 30-40-50 रुपए तुरंत बल्ला ले गए हमने तो अंदर। तुम लोग अंदर ही नहीं जा रहे हो, मैं खड़े हो गए हैं। मैं भी कायल दीदी तो अपने फोन में लगी हुई है। सेल्फी पॉइंट। अबे इन्हें दिखाया कर। किन्हें? मुमताज फोटो। वाओ। ओफ, इस पे मैं बहुत फोटो खिंचवाया करती हूँ। चीकू चढ़ के दिखा इसमें। मैं परछाई। तेरे मतलब के झूले उधर हैं।
साथ। गिर जाओगे, मैं नीचे जाके शूट करती हूँ। ये झूले में बहुत मजा आता था हम लोग को पहले। ये नहीं है, चल अब इसकी वो सही कर दिया गया है। पूरा पार्क खाली है, वरना न्यू ईयर पे बहुत मजा आता है इस पार्क में। इतने लोग झूलते थे इसमें। दो छोटे छोटे बच्चे, वो पागल है वो तो। गोइंग टू सी अ झील, झील बोलते हैं इसको, पानी जहाँ पर होता है। तो हमारी जनता पार्टी वहाँ जा रही है और वो लोग अपना बॉल खेल रहे हैं, वो लोग रहे। तो चलते हैं झील देखने के लिए। जनता पार्टी पहाड़ सा है, जंगल। इस टावर पे चढ़ेंगे यार। यहाँ पे कपल्स लोग लिखते हैं अपना अपना नाम। काली तुम भी लिखी आओ। ऊपर चलते हैं, व्यू देखिए आप। डर के मारे ऊपर खड़े हूं, बस यहाँ पर चढ़ नहीं पा रहा। तो देखो आप पूरे में जंगल। लुक व्हाट अ व्यू। पता बेटा कितना डर गया था तुम अभी आए हो? हाँ अभी मैं आ रहा था ना, शेर आया था एकदम से। हाँ शेर कितना बेकार है पता नहीं। मैं वहाँ गया था, कौन भूलेगा तो एक शेर आया। न्यू मैरिड। वही बात है। मैं तो भाग गया था। झूला कह रहा है वो दिमाग का। मम्मी को मन करे। सब आगे पहुंच गए, हम पीछे रह गए। आओ बेबो, आराम से आना। अरे झील ये रही। दिस इज आर्टिफिशियल एनिमल्स। रील मेकिंग। इसको पकड़ लो। नहीं आ रहा यार नेटवर्क।